नमस्कार, मैं हूं आशुतोष कुमार। आप देख रहे हैं आवाज सच संदेश न्यूज। तेज बारिश और तूफान से किसानों की फसल बर्बाद हो गई है। आप वीडियो में देखें, खेत में लगा गेहूं पूरी तरह से गिर गया है और सरसों, धनिया भी गिर गई है। इस समय आलू बिल्कुल तैयार था, लेकिन बारिश ने ऐसा कहर मचा दिया है कि हर एक जगह पानी ही भर गया है। किसानों के खेतों में पूरी तरह से पानी भर गया है। इस बारिश से किसानों का काफ़ी नुकसान हुआ है। तो बने रहे हमारे साथ ऐसी खबर पाने के लिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।